देखता हूँ चोर कौन है। बड़े भाई मैं आ गई, बताओ मुझे क्यों बुलाया था? अरे इतने सारे पैसे, यहाँ तो कोई नहीं है। चलो ये सारा पैसा मैं रख लेती हूँ, शाम को बॉयफ्रेंड के साथ पार्टी करूंगी। आज तो लॉटरी लग गई। मेरी बड़ी बहन तो चोर है, फिर से 2 गड्डी फेंक कर देखता हूँ। भैया मैं आ गई, बताओ इतना अर्जेंट फोन करके मुझे दिल्ली से क्यों बुलाया था? अरे इतने सारे पैसे, चलो ये सारा पैसा मैं रख लेती हूँ और यहाँ से भाग जाती हूँ। मेरी मंझली बहन भी चोर है, फिर से 3 गड्डी फेंक कर देखता हूँ। भैया मैं आ गई, बताओ तुमने मुझे यहाँ क्यों बुलाया था? अरे इतने सारे पैसे, चलो ये सारा पैसा मैं रख लेती हूँ। आज तो मजा आ गया। मेरी छोटी बहन भी आजकल चोरी करने लग गई, मैं इस पर आंख मूंद कर भरोसा करता था। मेरी प्यारी बहनों, मुझे ये बताओ तुम तीनों में से आज सुबह मेरे ऑफिस से गिरे पैसे किसने किसने उठाया है? पार्ट 2 के लिए सब्सक्राइब।